अस्सलाम वालेकुम गाइस, यहाँ पर चेक करें अल्लाह पाक की कुदरत चेक करें। जो अल्लाह पाक से मोहब्बत करता है और ये मानता है कि अल्लाह ताला हर मुश्किल में साथ देता है, इस वीडियो को अभी से लाइक कर दे। बच्चा एक गिरा है दरिया चनाब में, खुशखबरी की ये बात है, उसे आसानी के साथ बचा लिया गया है। नाज़रीन गिरामी स्क्रीन पर मुलाहिज़ा फरमा सकते हैं, कश्ती सवार ने उसे जाके बचाया है। नाज़रीन अल्लाह पाक पर जो भरोसा करता है इस वीडियो को लाइक करे, चैनल को सब्सक्राइब करे। अल्लाह से कौन मोहब्बत करता है, इस वीडियो को लाइक करे, चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं भी देखता हूँ अल्लाह से चाहने वाले कितने हैं, और अल्लाह पाक सबको अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे। कमेंट में आमीन लाजमी लिखें।